अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। ये वजन ZX315D, ये चॉपर वाली मशीन है मॉसफेट की, फुल हैवी ड्यूटी सिंगल फेस में। ये इसकी ना ओपन करके मैं आपको ना रिव्यू दे रहा हूँ अंदर से मशीन का ना। ये वजन ये मशीन चेक करें, 6 कैपेसिटर है, ठीक है। ये आगे इसके लगे हुए हैं चोट्स, और वो चॉपर लगे हुए हैं। कितने चॉपर है ऐसे 4 लगे हैं। 4 चॉपर है। तो 4 हाँ 4 चॉपर लगे हुए हैं। 4 चॉपर वाली मशीन है और फुल हैवी मशीन है, सिंगल फेस में। इसमें 3 फेस मॉडल भी है, सिंगल फेस मॉडल भी है। ये जिस बंदे का हैवी ड्यूटी काम है ना, उसके लिए ये बेहतरीन चीज़ है। ये इसकी बैक लुक है, और ये बैक पे इसका डिटेल दी हुई है सारी ना इसकी पावर की, ठीक होगा। और ये फ्रंट पे ना इसका ये डिस्प्ले है। जो 3 फेस होगा उसका ये 3 बटन वाला ब्रेकर लगा हुआ है, वो ZX315 है। जो सिंगल फेस है वो ZX315D है। इसमें 24 सेफ्टियाँ लगी हुई हैं।